तो इनमें से एक है वी पम और एक है वाई पम। और जब तक आपको चेकर पैटर्न क्या होता है ये नहीं पता है तब तक आप ये नहीं बता सकते कि कौन सा वाला पीएलएल कौन सा है। तो चेकर पैटर्न क्या होता है, तो सबसे बड़ा चेकर पैटर्न जी पम में होता है, जैसे कि एक जी पम है। और चेकर पैटर्न होता है जब कोई भी दो कलर के स्टिकर्स एक के बाद एक रिपीट होते जाते हैं, जैसे कि इसमें ब्लू, उसके बाद रेड, फिर ब्लू, फिर रेड, फिर ब्लू, फिर रेड। तो ये 6 स्टिकर्स का चेकर पैटर्न होता है। तो इन वी और वाई पम दोनों में ही 4 स्टिकर्स का चेकर पैटर्न होता है, जैसे कि इस केस में रेड ग्रीन, रेड ग्रीन। तो इसमें ऐसे बाहर की तरफ चेकर पैटर्न होता है और इसमें अंदर की तरफ होता है, जैसे ग्रीन रेड ग्रीन रेड। तो जब चेकर पैटर्न अंदर की तरफ है तो ये है वी पम, और जब ऐसे बाहर की तरफ है तो ये है वाई पम, और ये है वाई पम, और ये है वी पम। और इस एंगल से ऑब्वियस है कि ये वाई पम है, इस एंगल से भी एक बार है, ये वाला कलर इसका ऑपोजिट है और ये कलर भी मैच हो रहा है, तो ये वाई पम है और इस एंगल से भी सेम। और वी पम के लिए इस एंगल से आप बता सकते हैं कि अगर ये स्टिकर ग्रीन होता तो ये वाई पम होता, लेकिन ये नहीं है तो ये वी पम है। इधर से ये पता ही है कि ये वी पम है और यहाँ से भी सेम पिछले की तरह। ई पम को कोई भी दो साइड से रिकॉग्नाइज करना बहुत ही इजी होता है, क्योंकि सबसे पहले तो इसमें सारे एजेस सॉल्व होते हैं और सारे कॉर्नर्स अनसॉल्व होते हैं, और ये इकलौता ऐसा पीएलएल है जिसमें कि ऐसा होता है। और हमेशा जब भी आप दो साइड से ऐसे देखते हैं तो ई पम में आपको चारों कलर विजिबल होते हैं, जैसे कि इधर ग्रीन रेड ऑरेंज ब्लू है, इधर भी चारों है, इधर भी चारों है, इधर भी चारों है। और केवल एक ही पीएलएल है जिससे कि कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, और वह है एफ पम। जैसे कि इधर एक एफ पम है, तो यहाँ से अगर आपको ये बार दिखता है तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। लेकिन अगर एफ पम ऐसे एंगल से आती है और वी पम भी कोई ऐसे एंगल से आती है तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है कि कौन सा वाला कौन सा पीएलएल है। तो जैसे कि मैंने बताया कि ई पम में चारों कलर विजिबल हैं, तो इसमें चारों कलर्स है, तो ये है ई पम। इसमें ब्लू नहीं है, बाकी के तीनों कलर्स हैं, तो ये है एफ पम। ए पम्स को रिकॉग्नाइज करना बहुत ही इजी होता है। इसमें आपके पास में पूरा एक 1/2/2 ऐसे ब्लॉक होता है सॉल्ट, और हेडलाइट्स भी होती है। तो इस एंगल से तो ये पता है कि ये ए पम है। और कैसे पता चलेगा कि हेडलाइट्स कहाँ पे है? हेडलाइट्स यहाँ भी हो सकती है और यहाँ भी हो सकती है। तो जहां पर दो ऑपोजिट कलर्स होते हैं, जैसे कि इधर रेड और ऑरेंज दोनों ऑपोजिट है, तो उस वाली साइड के अक्रॉस जो साइड है उस पे हेडलाइट्स है। जैसे इस पे है, यहाँ पर है ऑपोजिट कलर्स, तो हेडलाइट्स है यहाँ पे, और हेडलाइट्स यहीं पे ही है। और यहाँ से दो पीएलएल्स होती हैं जो ऐसे दिखती हैं, एक होती है जी पम ये वाली जी ए परम्यूटेशन, और एक है ये ए पम। तो इनमें डिफरेंस इतना सा होता है कि जो एज स्टिकर होता है ये इससे मैच नहीं करता है जब जी पम होती है, लेकिन जब ए पम होता है तब ये मैच करता है। और अब आपको पता चलेगा कि ये ए पम है। इस एंगल से भी सेम, जब ऐसे मिलता है तो या तो वाई पम हो सकती है अगर ये स्टिकर ग्रीन होता तो, लेकिन क्योंकि ये नहीं है तो ये ए पम है। और ये एंगल एक एक्सेप्शन है, यहाँ पे आपके पास में कोई भी इतनी कंक्लूसिव इन्फॉर्मेशन नहीं है कि आप बता सको कि ये कौन सा पीएलएल है। जे पम्प्स को चारों तरफ से आप इजीली रिकग्नाइज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे ब्लॉक्स होते हैं। इधर एक 1/3 ब्लॉक है और इधर 3 ऐसे 1/2 ब्लॉक्स है। तो इस एंगल से तो ये क्लियर ही है कि ये जे पम है, ब्लॉक है राइट साइड में। दिक्कत आती है कुछ लोगों को इस एंगल से कि ये एन पम है, क्योंकि उसमें भी ऐसे ही पैटर्न होता है। और अगर उनको पता है कि जे पम है तो सॉल्ट ब्लॉक किधर है, तो सॉल्ट ब्लॉक की टेक्निक तो होती है ऑपोजिट वाले कलर से। जैसे कि यहाँ पे ऑरेंज है, यहाँ पे रेड है, इधर एक ऑपोजिट कलर का पेयर है लेकिन यहाँ पे नहीं है। तो जिधर ऑपोजिट कलर्स आपको मिल जाते हैं, बार उसके अक्रॉस वाली साइड पर है, तो यहाँ पर है ऑपोजिट कलर्स, यहाँ पर है बार। अब एन पम, तो एन पम में अगर आप ऐसे देखेंगे तो बहुत सिमिलर है कि यहाँ पर ग्रीन का ब्लॉक है, इधर ऑरेंज है, इधर 2 रेड है, इधर भी ग्रीन है, इधर ऑरेंज, इधर 2 रेड, लेकिन यहाँ पर अलग कलर्स हैं। तो इसको आप ऐसे कलर्स याद तो नहीं कर सकते कि कब कौन सा होगा, इसलिए एन पम में ऑपोजिट कलर्स होते हैं, जैसे कि ग्रीन के ऑपोजिट ब्लू, रेड के ऑपोजिट ऑरेंज, और ऐसे चारों तरफ यही होता है। तो अगर ऐसा हो तो ये एन पम है, और ना हो तो ये जे पम है। और इधर से भी वही, इधर है बार और ये जे पम है, क्योंकि इतने सारे ब्लॉक्स है ऐसे, और इधर से तो ये क्लियर ही है। तो जो बचे हुए 7 पीएलएल्स है, जो कि है जी पम्प्स, आर पम्प्स और टी पम्प, वो मैं पार्ट 3 में बताऊंगा, तो वो भी आपको देखना है, तो स्टे ट्यून फॉर दैट, क्योंकि उस वीडियो को देखने के बाद आप डेफिनेटली जी पम्प्स को भी केवल 2 साइड से रिकॉग्नाइज कर पाएंगे।